अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ हुरमा नफीस और मेरे चैनल पे आप सबका खुशामदीद। कल मैंने बनाई थी चिकन कढ़ाई, जो कि रियल में इसका टेस्ट बहुत मज़े का था, लेकिन कमेंट्स कुछ इस किस्म के आए थे कि मैं आपको बता भी नहीं सकती हूँ, बट वो एक ही शख्स ने किए थे। बट ठीक है, क्रिटिसिज्म जो है वो आपके अंदर बर्दाश्त करने की हिम्मत होनी चाहिए। जब आप इस तरह का काम करते हो कोई, तो लोगों की अपनी पसंद होती है, हर किसी को डिफरेंट किस्म की कढ़ाई पसंद होती है। कुछ जो है वो जैसे मैंने कहा था ग्रेवी वाले खाते हैं, कुछ बगैर ग्रेवी के। खैर वो तो हो गया। बट आई होप कि जो आज रेसिपी बनाने लगी हैं वो मेरी खाला बनाने लगी हैं, मेरी खाला सास बनाने लगी हैं कद्दू शरीफ। ये वीडियो बन चुकी है प्रॉपर, लेकिन इसमें मैंने इंग्रीडियंट्स वगैरह ऐसा नहीं दिखाया है, क्योंकि कोई हमारा था नहीं कि आज हम वीडियो बनाएंगे। आई वॉज नॉट फीलिंग वेल, तो बट वीडियो बन गई है। जिस तरह की भी बनी है प्लीज़ ज़रा थोड़ा सा अप्रिशिएट कीजिएगा, बिकॉज मैं कोई प्रोफेशनल नहीं हूँ, मैं अभी सीख रही हूँ और मैं अपना जो जर्नी है वो आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि क्या पता मुझे अच्छे कोई कमेंट्स अगर मिलते हैं तो मैं उससे और अच्छा बनाना सीख लूँ, कोई अपने आप को आइडिया शेयर करते हैं। तो बाकी जाके वीडियो देखें और बताएंगे कैसी बनी है आज कद्दू शरीफ। तो ये क्या खाना डाला इसके अंदर? ऑयल और प्याज डाल दिया आपने, ठीक है। अच्छा खाला, प्याज हो गया ये गोल्डन गोल्डन सा, अब क्या करेंगी आप? गोश्त इसमें डालेंगे। चलिए अब चिकन डल जाएगा इसके अंदर। चलिए अब ये लहसुन अदरक का पेस्ट, हाँ जी, लहसुन डाल दिया, ये अदरक का पेस्ट डाल दिया। अब इसको भून लें अच्छी तरह भूजिएगा, फिर उसमें सब्जी डालेंगे। अच्छी तरह भून जाएगा तो इसमें हम डाल देंगे कद्दू। आप बोले आप पंजाबी में बात करें। करें क्या बता रही थी? अगर नीचे लग जाए तो की करना तो चाहिए सानू? एनू हिलाई जाना, ठीक है, हिला के रखना ना, जब हिलाए ना तो फिर नीचे लगन का खतरा ਹੁੰਦਾ। सब्जी कोई भी हो, कोई भी हांडी हो, ठीक है। नाओ तुसी डाल दे पियो की टमाटर डाल दिए और साथ ही हरी मिर्च, ठीक है। चलिए आप सबसे पहले क्या डाल रही हैं? हल्दी डाल रही हैं। इसके साथ क्या होता है? हल्दी के साथ क्या होता है? मुझे पूछ रही है जी। ये अच्छी होती है, सेहत के लिए भी अच्छी होती है और उसके लिए भी अच्छी होती है, और रंगत हुई, हाँ खाने की रंगत के लिए, चेहरे की रंगत की बात भी कही है। लाल मिर्च भी डाल दी और नमक। चम्मच जो आज हमें थोड़ा सा ऐसा रिव्यू हो जाए, चम्मच अगर हम चेंज कर लेंगे तो ज़्यादा अच्छा नहीं था। आज हमारी ऑडियंस के लिए आज चम्मच ऑडियंस हमारे पास चम्मच अच्छा सा है बहुत, कि हमने बस जल्दी में नमक डाल दिया। अब हम डालेंगे ये धनिया पाउडर डाल दिया। अब गरम मसाला डालेंगे। सारे मसाले हो गए, एक और रहेगा, ठीक है। ये धनिया पाउडर, धनिया तो नहीं, मैं तक धनिया वो जीरा पाउडर था, धनिया तो थोड़ा सा डाल था। हो गए जी मसाले भी मिक्स। हाँ अब डाल दिया सब कुछ, इसको अच्छे से मिला लें। अब देखिए सब्जी डाल, कद्दू से डाल दो, थोड़ी सी हल्दी और डालिए आपने, हल्दी और डालिए कलर की वजह से। हल्दी डाली, मिर्चा तो पहले तो नहीं खानी है ना, तेल से हल्कियाँ करना। नहीं, अब्बू जो है वो थोड़ी हल्की मिर्च खाते हैं, लेकिन मैं दिमाग मेरा क्या है या हाथ में मिर्च तेज है। ऐसे पाउंडे नहीं बस। दूसरी खाला भी आ गई है। खाला बताएं, आए ना देखें आके जरा, आपको कैसा लग रहा है कलर? बहुत अच्छा है, कैसी खुशबू आ रही है। हाँ खुशबू से, मैंने कभी खाई नहीं है कद्दू, मुझे पसंद नहीं है कद्दू ना, लेकिन ये खाना ने बनाया है वैसे, आदमी में पानी आ रहा है। माशाल्लाह माशाल्लाह। अब बस में थोड़ा सा पानी डाल दिया आपने। सूखा ही बनाना ना, पानी तो नहीं रखना। सालन वाला खाते हैं अब्बू ना, बस थोड़ी सी ग्रेवी। इसका जो है ना वो मेरे लिए फ्राइज बन रहे हैं। इस वक्त किचन में 4 लोग खड़े हैं जो एक हांडी पक रही है।
तो ये बन गया। अच्छा आप कितनी देर के लिए रखना है इसको बंद करके? 5-4 मिनट बस रखना। ठीक है। और आंच जो है वो हल्की सही थी? है। सही है। सही है। चलो 4-5 मिनट बाद आपको दिखाते हैं कि इससे क्या कलर बनता है। वाह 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 जी, ये रेडी हो चुके हैं कद्दू शरीफ। खुशबू बहुत मज़े की आ रही है। मैं लिटरली इनको बिल्कुल, मैंने ना कभी खाए हैं ना मुझे इनके टेस्ट का पता है, बट खुशबू बहुत मज़े की आ रही है। इसके ऊपर मैं डालती हूँ अपना फेवरेट धनिया। पेश करते हैं फिर ये अब्बू को। तो आई होप कि अच्छा बनाओ। आई होप कि आप लोगों को रेसिपी जो है वो अच्छी लगी होगी। और वैसे भी जो बड़े बुजुर्ग होते हैं उनके हाथों में टेस्ट ही अलग होता है। उसका हमारे टेस्ट के साथ कोई कंपैरिजन होता नहीं है, उनके अपने तरीके होते हैं। और अब्बू ने जब खाना खाया तो अब्बू का इस शोरबे का टेस्ट ही अलग है। सो यस, मैंने नहीं खाया बिकॉज मैं कद्दू शरीफ नहीं खाती हूँ। मैं टिंडे और कद्दू ये चीज़ें नहीं खाती हूँ, बट मैं कोशिश करूँगी कि मैं खाना स्टार्ट करूँ। तो अगर आप लोगों को रेसिपी अच्छी लगी तो आप लोग ज़रूर कमेंट में बताइएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और अच्छे ढेर सारे कमेंट्स कीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।